इंस्पेक्शन में पेशेंट का पहले राइट साइड खड़ा होना है। राइट साइड खड़ा होने के पहले यहाँ पे देखना है कोई स्कार मार्क तो नहीं है जी। तो कोई लेटरल थोरेकोटोमी का स्कार जो भी है यहाँ से देखना है। फिर पेशेंट के फुट एंड टो साइड पे जाना है। फुट एंड टो साइड पे वहाँ पे खड़े होने के साइड यहाँ पे तो यहाँ पे खड़े होकर पेशेंट के देखना है कि टाइप ऑफ रेस्पिरेशन कौन सा है, और उसके बाद देखना है कि पेशेंट को स्कार मार्क तो नहीं है, सेंट्रल स्टान आर्टरी का कोई स्कार मार्क हो, कोई पेशेंट को बल्जिंग हो, कोई पल्सेशन हो, कोई रेडनेस हो, वो सारी यहाँ पे देखनी है पेशेंट को। फिर रेस्पिरेटरी रेट काउंट करना है। फिर उसके बाद इंस्पेक्शन ये सारी हो जाए, फिर उसके बाद हम सेकंड को कौन सा होता है पल्पेशन। अभी पल्पेशन पे आते हैं। तो पल्पेशन में सबसे पहले हम करेंगे एपेक्स बीट पेशेंट। ओके। सबसे पहले एपेक्स बीट में लोकलाइज करनी होती है कि एपेक्स बीट कहाँ पे इसकी अभी यहाँ पे हो रही है फैट इसको एपेक्स बीट। तो ये यहाँ पे ये आप हाथ रखेंगे, ये एंगल ऑफ लुई है। एंगल ऑफ लुई, हाँ इसको एंगल ऑफ लुई कहते हैं। ये एंगल ऑफ लुई से यहाँ पे सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, ये थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, ये फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, ये फिफ्थ। तो यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक मेजर करना है कि कितना है। हाँ तो यहाँ से जितना होगा सेंटीमीटर फिर बताना है कि एपेक्स बीट इज़ द फैट एट द राइट एक्सटर्नल बॉर्डर एंड मिड एक्सिलरी लाइन, मिड एक्सिलरी लाइन, एंटीरियर एक्सिलरी लाइन, जहाँ पे भी फैट हो रही है तो वो आपको बताना है। ठीक है। यहाँ पे पहले पेशेंट को ऐसे सुपरफिशियल पहले यहाँ लगाना है कि कोई टेंडरनेस तो पेशेंट को नहीं हो रही। हाँ ये सारा देखना है। फिर उसके बाद आएंगे ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन, ऑस्कल्टेशन में हमें 4 ऑस्कल्टेटरी एरियाज हैं जो नॉर्मल वो हमें ऑस्कल्टेट करने होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं? वो होते हैं एओर्टिक एरिया, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, राइट टू द राइट एक्सटर्नल बॉर्डर। हाँ सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। तो ये 4 एरिया में आपको उसका डेट करके दिखाता हूँ। ये 4 एरिया होते हैं। तो अभी आप लोग प्रैक्टिस करें, मैं जा रहा हूँ। ये चीज़ आप नहीं है क्या आपके पास? नहीं आज नहीं लेके आए ना। हाँ तो क्या स्टे दे दूँ आप? एक बस वेट कर लूँ। हाँ आप ले ले जाए। तो ये मैं ऑफिस में बैठा हुआ हूँ। जी जी। हाँ तो मैं आपसे ले रहा हूँ। ठीक है, नाम क्या है? मोहम्मद सनान। मोहम्मद सनान। ठीक है, ठीक है। थैंक यू सर। मुझे भी देना। हाँ ठीक है। थोड़ा इधर। हाँ यहाँ पे सुनाई दे रहा है। ये 50 प्लस पे और ये इन तरफ फ्री पे था ना यहाँ पे, तो यहाँ पे भी सुनाई दे रहा है। ठीक है डॉक्टर साहब, थैंक यू।